हाय फ्रेंड्स, मैं पवन कुमार राय अपने यूट्यूब चैनल आदि योगी टेक में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे पास एक MI Note 5 Pro मोबाइल आया है जिसमें चार्जिंग सॉकेट का प्रॉब्लम है। वो चार्जिंग पिन हम चेंज करके आपको दिखाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी हम बोर्ड को खोल लिए, अभी स्क्रू भी निकाल दिए। अभी सब बोर्ड को हम मोबाइल से अलग करते हैं। आराम से इसको अलग करते हैं, थोड़ा भी घाई नहीं करेंगे। अभी इधर ए साइड से हम थोड़ा ओपनर से आराम से निकाल लेते हैं। आराम से निकाल लेते हैं, थोड़ा भी घाई नहीं करने का, एकदम आराम से निकाल लिया आराम से। अभी हम एकदम आराम से अभी निकाल लिए। देख लीजिए एकदम कितना कचरा लगा हुआ है इसमें, एकदम साफ, एकदम कितना धूल मिट्टी इसमें गया हुआ है। देख लीजिए ध्यान से। हाँ, अभी मैं जूम करता हूँ। हाँ, ये देख लीजिए, ये साइड से, पीछे की साइड से भी देख लीजिए कितना इसमें कचरा। अभी हम PCB स्टैंड में इसको हम फिक्स करते हैं। उसके बाद PCB स्टैंड में फिक्स करते हैं। उसके बाद अभी हम पेस्ट लगा लिए। पेस्ट लगा इसको हिट मार के निकालते हैं। SMD में हीट करके उसके बाद आराम से हम निकाल रहे हैं। ये आराम से, ये देखिए हमारा चार्जिंग सॉकेट निकल गया सब बोर्ड से। अब हम इसको क्लीन करेंगे अच्छे से डिशोल्डर वायर से। आराम से करेंगे। बस ध्यान देंगे कि ऐसा ज़्यादा प्रेशर देंगे तो हमारा टिप्स ख़राब हो जाएगा चार्जिंग का, इसलिए आराम से। उसके बाद अच्छे से साफ कर लेते हैं पहले जो भी बचा हुआ है। हाँ, ये देखिए पूरा अच्छे से साफ हो रहा है। आराम से, थोड़ा भी घाई नहीं करेंगे, जैसे हमारा कोई पार्ट इतना डैमेज ना हो, कोई स्क्रैच ना हो जाए सब बोर्ड पे। हाँ, अभी देखिए, अभी हमें इसको साफ कर लिया, साफ हो गया हमारा। अभी देखिए नया सॉकेट हम डाल रहे हैं, एकदम उसका पूरा होल, चारों होल पूरा साफ हो गया है। ये देखिए आराम से फिक्स हो गया। ये देख लीजिए। अब हम शोल्डर पेस्ट लगा के पहले फिर शोल्डर मार लेते हैं। पहले पेस्ट लगा ले अच्छे से, शोल्डर लग गया। अभी देखिए हम शोल्डर मार लेते हैं अच्छे से। इधर से भी देखिए, इस साइड से भी हम मार लेते हैं। हाँ, इधर से भी मार लेते हैं। ओके, ये देखिए हो गया हमारा। अभी इसका मेन पॉइंट पे इधर भी हो गया, पीछे के साइड भी दो टांग है उस पर भी मार लेते हैं। अभी हम मेन सॉकेट पे भी उसको मार लेते हैं शोल्डर। नीचे जो 5 पॉइंट रहते हैं हो गया, उस पर मार लिए। अभी उसको हम फिर से साफ़ कर लेते हैं। ये देखिए हमारा सॉकेट एकदम अच्छे से लग गया, कंपनी के जैसा। ये देख एकदम सा कितना क्लीन दिख रहा है आपको, ये देख लीजिए पूरा। अभी हम फिर से इसको हम फिक्स करते हैं। अभी देखिए स्क्रू लगा लिए। अब इसको हम स्ट्रिप हम फिक्स करते हैं पहले। हाँ, आराम से। हाँ, आराम से। हाँ, ये हाँ, पहले एंटीना वायर भी फिक्स कर लिए। चार्जिंग पिन भी हमारा फिक्स हो गया। अब हम ऊपर से इसको हम कवर लगा देते हैं रिंगर का। रिंगर डब्बे इसको हम बोलते हैं। और इसको मार लेते हैं, स्क्रू मार लिए। अभी हम देखिए चार्जिंग पिन लगाए। ये देखिए हमारा चार्जिंग होना स्टार्ट हो गया। देख लीजिए एकदम